السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم، نوجوان الاسلام اور عزیز طلبہ، دنیا میں دو ہی قسم کے انسان ہیں، ایک وہ جن کو صادق کہا جاتا ہے اور دوسرے وہ جن کو کاذب کہا جاتا ہے. یعنی دو ہی قسم کے انسان ہیں پوری دنیا میں، ایک سچے اور دوسرے جھوٹے. سچ بولنے والوں کا راستہ جنت کا ہے اور جھوٹ بولنے والوں کا راستہ دوزخ کا راستہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سچ اور جھوٹ بولنا، حق کو چھپانا یا حق کو ظاہر کرنا، اس کا اختیار اللہ نے انسان کو دیا ہے کہ چاہے تو وہ عمل کر کے اپنی زندگی کو اچھا بنا لے، اور چاہے بدعمالی کے ذریعے اپنی زندگی کو اور اپنی آخرت کو خراب کر لے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں کسی نے شکایت کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بولا آدمی نماز بھی پڑھتا ہے اور چوری بھی کرتا ہے. یعنی اعتراض تھا یہ کہ جب وہ نمازی ہے تو چوری کیوں کرتا ہے؟ تو ہمارے اور آپ کے آقا نے فرمایا، وہ در حقیقت اگر نماز دن سے پڑھ رہا ہے، انشاءاللہ وہ تعالیٰ اس کی نماز بہت جلد اس کو اس کے برے کام سے روک دے گی، یعنی اس کی برائی پر اچھائی غالب آ جائے گی. چوری بھی کر رہا ہے اور نماز بھی پڑھ رہا ہے، تو آج نہیں تو کل انشاءاللہ تعالیٰ اس کی نماز کا اثر اس پر ہوگا، کیونکہ اللہ کا فرمان جھوٹا نہیں ہوتا. اللہ نے فرمایا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، کہ نماز بے شک بے حیائی اور فضول کاموں سے روکتی ہے. تو معلوم ہوا کہ انسان جب سچائی کو اختیار کرتا ہے، تھوڑا بہت اگر جھوٹ بھی ہے زندگی میں، تو وہ سچ کی برکت سے وہ بھی نکل جاتا ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو سچائی کے راستے پر چلائے. ایک صاحب جو ہیں کسی بزرگ سے جا کر مرید ہو گئے. انہوں نے پوچھا، بھائی کیا کام کرتے ہو؟ پہلے تو وہ خاموش رہے، جب زور دے کر پوچھا، بھائی صحیح بتاؤ کیا کام کرتے ہو؟ انہوں نے کہا حضرت میں چوری کرتا ہوں. تو حضرت نے فرمایا، بھائی ٹھیک ہے، تم اپنا کام جاری رکھو، چوری کرتے رہو، لیکن ایک تو نماز نہیں چھوڑنا اور دوسرے سچ بولنا. جی بہت اچھا. اب اس نے سوچا کہ نماز پڑھنا بھی آسان ہے اور بھی سچ ہی تو کہا ہے حضرت نے کہ سچ بولنا ہے، بس سچ بولیں گے، کوئی بات کی چوری تو کرتے ہی رہیں گے. گھر میں آئے، بیوی سے ذکر کیا، بیوی نے کہا تمہارے پیر صاحب کیسے ہیں کہ چوری کی بھی اجازت دے دی اور نماز کی بھی اجازت دے دی. انہوں نے کہا پیر صاحب نے تو یہی کہا ہے کہ چوری کرو لیکن سچ بولو، جھوٹ نہیں بولنا. اب یہ جب رات کے ہو، جب چوری کرنے کا وقت آیا تو اٹھے، اب سوچنے لگے کہ اگر پکڑا گیا میں تو پولیس پوچھے گی کیا کیا، تو بتانا پڑے گا کہ بھائی چوری کی ہے، کیونکہ جھوٹ بول نہیں سکتے. اور اگر حضرت کی خدمت میں پہنچ گئے تو حضرت بھی پوچھیں گے بھائی چوری کر رہے ہیں یا نہیں، تو وہاں وہاں بتانا پڑے گا کہ آپ بھی چوری کر رہے ہیں. لیکن نفس نے نہیں مانا، نفس نے کہا یہ تو سب ہوتا رہے گا، بھائی جو کام پہلے سے کر رہے ہیں وہ تو کرنا ہی ہے، گزارا کیسے چلے گا. اب یہ صاحب ایک مکان میں گھس گئے، جو بھی طریقہ ہے چوری سے گھسنے کا، سب سامان سمیٹا اور جب پوری گھسڑی باندھ لی، گھر والوں کی آنکھ کھل گئی، آزاد بھی ہو گئی تھی. تو یہ صاحب اپنی گھسڑی سر پر رکھے اور دیوار سے کود کر نیچے اترے. آس پاس میں شور ہوا، بھائی چور ہے چور ہے، پکڑو پکڑو پکڑو. اب یہ سیدھے صاحب گھسڑی لے کر اپنی چوری کی سامان لے کر مسجد میں آئے، وضو بنایا اور نماز نہ سنتے پڑھنے لگے. اب جن کے یہاں چوری ہوئی تھی وہ بھی نماز کو آئے، انہوں نے دیکھا کہ انہیں کی چادر میں انہیں کا سامان گل کا لپٹا ہوا ہے اور وہ کھونے میں رکھا ہوا. بھائی عجیب چور ہے، چور بھی ہے اور نمازی بھی ہے. وہ دیکھتے رہے، نماز پڑھنے کے بعد جب یہ صاحب کشری اٹھا کر چلے تو ان کو پکڑ لیا. کہاں جاتے ہو؟ سامان تو ہمارا ہے، کہاں سے لائے ہو؟ کہ بھائی فلاں گھر میں سے چوری کی ہے. تمہیں شرم نہیں آتی؟ بھائی دیکھو شرم کی بات تو کچھ نہیں، میرا تو گزارا اسی پر ہوتا ہے، باقی میں سچ بولتا ہوں، میں جھوٹ بولتا نہیں. اور بھائی میرے فلاں پیر صاحب تھے، انہوں نے کہا کہ تم سچ بولنا، جھوٹ مت بولنا.
لہذا میں نے چوری کی ہے تو مجھے مارو یا کچھ بھی کرو لیکن میں نے کی ہے. امام صاحب نے کہا کہ بھائی یہ بڑا سیدھا آدمی لگتا ہے, بھائی ان کو چھوڑ دو, تم سامان تمہارا مل گیا, اب ان کو کیا کرتے ہو, چھوڑ. تو چور کو چھوڑ دیا, سامان صاحب اپنے گھر والے کو لے کر چلے گئے. اب گھر میں آ کر سوچنے لگے کہ یہ تو روزہ نہیں ہوگا, بھائی چوری کی ہے تو بتانا پڑے گا. بیوی سے مشورہ کیا, بیوی نے کہا کہ دیکھو ہمارے پیر صاحب نے کہا کہ سچ بولو, لہذا سچائی کو اختیار کر لو. اب چوری کا زمانہ چلا گیا, اب جہاں بھی جاؤ گے وہاں یہ کہنا پڑے گا کہ ہاں میں نے چوری کی ہے, اور پھر پٹائی بھی ہوگی, آج تو بچ کر آ گئے. لہٰذا انہوں نے کہا کہ بھائی آپ کے کسی میں ہے کہ سچائی کو اختیار کیا جائے اور برائی کو چھوڑ دیا جائے. تو ان صاحب نے چوری کرنا چھوڑ دیا. میں اس بات پر کہ سچ بولنا پڑے گا, لیکن میرے بھائیوں میری اور آپ کی مثال بھی آج کل اس پر بڑی ثابت آتی ہے کہ ہم دنیا بھر کے دھندے کرتے ہیں, نماز بھی پڑھتے ہیں, روزہ بھی رکھتے ہیں, اور جب موقع آتا ہے تو جھوٹ بھی خوب بولتے ہیں. زیادہ ہی ڈر رہا تو الٹا سیدھا لپیٹ کر جو ہے ادھر ادھر کی بات کر کے کہیں نہ کہیں مصلحت سے کچھ نہ کچھ بول دیتے ہیں تاکہ جھوٹ معلوم نہ ہو. تو اس واقعے سے ہمیں یہ عبرت ملتی ہے کہ انسان کو سچ بولنا چاہیے چاہے وہ کسی بھی طرح سے, اور سچائی کا راستہ جو ہے بہت اونچا راستہ ہے, وہ انبیاء کا راستہ ہے, وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے, اس لیے کہ آپ کو امین اور صادق کہا جاتا ہے. سارے نبی سچے, سارے رسول اور پیغمبر سچے, اللہ سچے اور اللہ کے پیغمبر سچے, اور اللہ پر اللہ کے رسول پر ایمان لانے والے سچے. شیطان جھوٹا اور شیطان پر یقین کرنے والے جھوٹے. اسی لیے حضور علیہ السلام و سلام نے فرمایا جب آدمی سچائی کے راستے پر چلتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے سچائی کے راستے کھول دیتے ہیں, حقیقی راستے کھول دیتے ہیں. شروع میں نظر آتا ہے کہ بہت ہی مشکل کام ہے. حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ ایک صاحب جو تھے وہ چوری کرتے تھے. ظاہر بات ہے کہ چوری کرتا ہے آدمی تو کبھی نہ کبھی پکڑا بھی جاتا ہے. تو ایک مرتبہ چوری کر رہے تھے اور پکڑے گئے, جیل میں ڈال دیا. اب صبح کا وقت جب نماز کا ہوا, بڑے پکے نمازی تھے, چوری بھی کرتے تھے, تو دل سے دعا کی بہت رو رو کر, اے اللہ روزانہ میں اس وقت صبح صبح آپ کو یاد کرتا تھا, آج آپ مجھے یاد کر لیں, میں توبہ کرتا ہوں کہ آئندہ کبھی چوری نہیں کروں. روئے, خوب روئے اور دعا کی اللہ سے. تو جیل کا تالا جو ہے وہ کفر خود بخود ٹوٹا, دروازہ کھل گیا, ان کو بھاگنے کا راستہ مل گیا. اللہ سے سچی توبہ کی تو اللہ تعالیٰ نے جیل کا دروازہ ہی کھول دیا. اگر بندہ حقیقت میں سچی توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ مشکل سے مشکل راستے کو بھی اس کے لیے آسان بنا دے. اسی لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان صحابی کے بارے میں فرمایا کہ بھائی وہ نماز بھی پڑھتے ہیں اور چوری بھی کرتے ہیں, القریب ان کی نماز ان کو برے کاموں سے روکتے. اور پھر ہوا بھی یہی کہ ان صاحب نے چند دن کے بعد چوری کرنا چھوڑ دیا اور پکے نمازی ہو گئے, سچے نمازی ہو گئے. ایک واقعہ مجھے ایک صاحب نے سنایا مصر کا, وہ بھی ایک بڑے استاد ہے وہاں پر. جب طلبہ فارغ ہو رہے تھے, عالم دین بن رہے تھے, تو اساتذہ آخری سبق ان کو پڑھا رہے تھے اور نصیحت کر رہے تھے. استاد نے بہت ساری نصیحتیں کی, ان میں سے ایک نصیحت یہ بھی کی کہ بھائی دیکھو تم عالم بن کر جا رہے ہو, یہ ضروری نہیں ہے کہ تمہیں مسجد ملے یا مدرسہ ملے یا اسکول ملے تم وہیں پڑھاؤ, ایسا بھی ضروری نہیں ہے. ایک عام بات جیسے سب بچے بیٹھے ہوئے ہیں استاد سمجھا رہے ہیں, بھائی اچھی بات یہ ہے کہ جو کام آپ کے والد کرتے ہیں وہی کام آپ بھی کرو جا کر. آپ کے والد کھیتی باڑی کرتے ہیں, زراعت کرتے ہیں, تو تم بھی زراعت کر لو, اور اگر آپ کے والد جو ہیں ٹیلر ہیں تو تم بھی ٹیلرنگ کر لو, دکان چلا رہے ہیں تو دکان چلا لو. جو کام آپ کے والد کر رہے ہیں وہی آپ بھی کرو, والد کے کام میں ہاتھ بٹاؤ. ایک عام بات حضرت نے فرمائی سبق کے دوران. ان کا کہنے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ بھائی چاہے جائز ہو یا ناجائز ہو جو کام تمہارے والد کرے وہ کرتے رہو, ایسا نہیں تھا, بلکہ یہ تھا کہ جو جائز کام آپ کے والدین کر رہے ہیں وہ آپ بھی کر لو. اب ان میں سے ایک طالب علم ذرا تھوڑا سا دماغ کا سوچ جو تھی وہ کم تھی, مجذوب ٹائپ کا آدمی تھا. فارغ ہو کر مدرسے سے گھر آیا, والدہ سے ملاقات کی. والد کا بہت پہلے انتقال ہو چکا تھا, تو والدہ سے پوچھا کہ ابا جی کیا کرتے تھے. والدہ نے ادھر ادھر کی بات کر کے وہ بات ختم کر دی اور بتایا نہیں. پھر اس کا اصرار ہوا کہ نہیں بتاؤ اما جی, ابا جی کیا کام کرتے تھے. انہوں نے پھر ڈال دیا. ارے دو دن کے بعد پھر زیادہ اصرار کیا کہ آپ تو بتانا پڑے گا آپ کو. تو ماں نے بتایا کہ بھائی کسی سے مت بتانا, تمہارے ابا جو تھے وہ چوری کرتے تھے,
इंतकाल हो गया, तो इन्होंने अपना फैसला सुनाया अम्मा जी को कि अम्मा जी मैं भी यही काम करूंगा। माँ ने कहा बेटे मैंने तुम्हें आलिम बनाया, तुम्हें पढ़ाया लिखाया, हाफिज कुरान बनाया, और अब तुम जो है ऐसा बुरा काम करोगे। जानते बूझते कि ये काम हराम है, नाजायज है, चोरी करना के जो है सजा है वो कि जो आदमी चोरी करता है तो चोरी करने की सजा यह है कि उसके हाथ काट दिए जाए, और तुम वही काम करने के लिए निकले हो। लड़के ने कहा देखो अम्मा जी मेरे उस्ताद ने ये कहा है कि जो काम तुम्हारे वाली साहब करते थे वही तुम भी करना, लिहाजा मैं वही काम करूंगा, दूसरा कोई काम मैं नहीं करता। अम्मा ने बहुत समझाया लेकिन मौलवी को समझाया कौन, उसके पास तो इल्म है, लेकिन सीधा आदमी था, इसलिए रात को उठा और दुआ की कि अल्लाह मैं चोरी करने जा रहा हूँ। जाहिर बात है कि चोरी करने के लिए दुआ करना ये भी गलत, लेकिन आदमी दिल में बैठ गई कि जो बात वालिद करते हैं थे जो काम वही तुम भी करो। अब ये दुआ करके बाहर निकले, एक दूसरे महल में गए तो एक मकान देखा, कहा कि तुम्हें बहुत कमजोर सा मकान है, इसके मालिक भी जो है गरीब से ही है, तो यहाँ से कुछ चुराएंगे तो इनको बड़ा नुकसान हो जाएगा, चलो आगे चलते हैं। अब आगे चले तो वो भी मकान कुछ अच्छा नजर नहीं आया, कहा कि ये भी कुछ गरीब से लोग लगते हैं, अगर यहाँ से कुछ चुरा लिया तो इनको तकलीफ हो, ये भी दिल में आ रहा है कि भाई इनको तकलीफ ना हो। अब आगे चले तो कहा कि हाँ ये मकान तो बहुत अच्छा है, शानदार मकान है और मालदार लग रहे हैं, अगर इनके यहाँ से चोरी कर लेंगे तो इन पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, भाई 10-5 हजार रुपए उठा भी लिए 10-5 लाख तो क्या फर्क पड़ेगा। लिहाजा बड़ी मुश्किल से ये इधर से उधर से होते हुए दीवार पर चढ़े और छत से जो है वो जीने अंदर का जो सीढ़ियां थी उससे नीचे उतरे और घर के आंगन में आ गए। बड़ी शानदार बिल्डिंग हवेली की तरह बहुत अच्छा लगा, तो पहले जो है सलात और शुक्र अदा की कि अल्लाह आपका शुक्र है कि आपने रास्ता दे दिया, वजू तो था ही, वहाँ मुसल्ला देकर कहा रखा हुआ है तो मुसल्ला बिछाया और नमाज पढ़ ली कि अल्लाह आपका शुक्र है कि घर में आने में कामयाबी मिली। और उसके बाद बड़ा हाल था, उसमें तिजोरी रखी हुई थी तो इन्होंने तलाश की तो देखा तकिए के नीचे चाबियां रखी हुई है तिजोरी की, इन्होंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहकर वो तिजोरी खोल ली, अब तिजोरी खुल गई। अब उसमें देखा तिजोरी तो छोटी तो थी नहीं, बहुत बड़ी तिजोरी थी, उसमें जो है बड़े बड़े ट्रे रखे हुए है, उनमें जो है नोट भरे हुए है, क्या है माशाल्लाह ये तो बहुत अच्छी, आज पहला दिन है, पहले ही दिन में इतने सारे नोट मिल गए, बहुत अच्छा हुआ। तो इन्होंने सोचा कि इस तरह ले जाना तो सही नहीं है, इस माल की ज़कात भी निकालनी चाहिए, क्योंकि बड़े लिखे आदमी थे, मौलाना थे, तो सोचा कि ऐसे ही ले जाना सही नहीं है, इसकी ज़कात निकालनी जरूरी है। इतवाक से वही खाता जो जिसमें हिसाब लिखते हैं, रजिस्टर भी वही रखे हुए थे एक ट्रे में, तो उनको उठाया, हिसाब में बड़े माहिर ही है, बहुत माहिर, तो इन्होंने पूरा हिसाब देखा और सारे नोट गिने। सब पैसे गिनने के बाद इन्होंने हिसाब लगाया कि 3 साल की ज़कात मालिक ने अदा नहीं की, 10 साल की ज़कात 3 साल, लिहाजा इन पैसों में से पहले 3 साल की ज़कात अदा की जाए। तो उन्होंने जो है हिसाब लगाया, पहले कागज पर हिसाब लगा कर 1 साल की ज़कात कितनी होती है, ये ज़कात जो है वो एक अलग कर दी, फिर 2 साल की अलग की, तीसरे साल की अलग करी। अब ये पैसे गिनते गिनते चूंकि थोड़े पैसे तो थे नहीं, सुबह हो गई, अजान की आवाज जब आई तो उन्होंने कहा कि पैसे का काम तो बाद में भी कर लेंगे, पहले नमाज अदा कर ली जाए तो अच्छा है। अब उन्होंने अपना मुसल्ला बिछाया और वो सब तिजोरी खुली पड़ी है, पैसे नोट बिखरे पड़े हैं और कागज भी जो है वहाँ पड़ा हुआ है, उन्होंने जो है अपना मुसल्ला बिछाया और सुबह की नमाज अदा करना शुरू कर दी। इतने में घर वालों की आंख खुल गई, वो आए तो देखा है कि क्या भाई हाथ खुला हुआ है, तिजोरी खुली हुई है, सारा माल जो है बाहर रखा हुआ है, जी सेवर भी रखा हुआ है, पैसे भी रखे हुए है, और साहब एक साहब नमाज पढ़ रहे हैं, बड़े देखने में अल्लाह वाले लग रहे हैं, जुम्बा शरई है, पगड़ी है, टोपी है, ये नमाज पढ़ रहे हैं, क्या मामला। अब चोर अगर होता तो वो नमाज थोड़ा ही पढ़ता, खैर ये बैठे रहे। जब इन्होंने नमाज पढ़ ली पूछा कि आपका नाम क्या है, कि मेरा नाम फुला है, आप क्यों आए हैं यहाँ पर, कहा कि चोरी करने के लिए आया हूँ, कहने की आपका दिमाग तो खराब नहीं है, कि नहीं नहीं अल्हम्दुलिल्लाह दिमाग खराब नहीं है, क्योंकि मेरे वाली साहब यही पेशा किया करते थे इसलिए मैं भी यही पेशा कर रहा हूँ। अच्छा बहुत अच्छी बात है। अब उनको बड़ा ताज्जुब हुआ मालिक मकान को कि भाई ये आदमी ये चोर कैसा है, देखने में भी बड़ा शरीफ, घबराहट कुछ नहीं, भाई चोर तो घबराता है ना और भागने की कोशिश करता है, तो कुछ नहीं बैठे हुए हैं, तो कहने भी लगे मालिक मकान को कि मुझे सुबह में चाय पीने की आदत है, अगर आप चाय पिलवा दे तो बड़ी मेहरबानी होगी। तो मालिक मकान कहने की भाई अजीब चोर है, चोरी भी कर रहे हैं और भाई पैसे भी ले रहे हैं और चाय पी रहे हैं, उनका अच्छा ठीक है हम आपके लिए चाय बनवाते हैं,
अब इस ख्याल से कि ऐसा ना हो कि ये भाग जाए, तो वहीं बैठे रहे, जोर से कहा घर वालों को भाई चाय बनवा कर लाओ। चाय बना कर ले आए, बड़े आराम से चाय पी। उन्होंने कहा कि ये आप जो हिसाब लगा रहे, ये क्या हिसाब लगाया? मालिक मकान ने पूछा चोर से कि हिसाब क्या लगाया है? तो चोर ने कहा कि साहब हिसाब ये लगाया है कि आपके पास जो पैसा है और जेवर है, उसका आपने 3 साल से उसकी ज़कात नहीं दी। मालिक को बड़ा ताज्जुब हुआ कि वाकई हमने 3 साल से ज़कात नहीं दी, लेकिन उनको पता कैसे लगा? तो पूछा कि आपको ये कैसे पता लगा कि हमने 3 साल ज़कात नहीं दी? कहा कि आपका जो बही खाता है यहाँ जो रखा हुआ है, अटेंडेंस जो रजिस्टर है आपका, हिसाब किताब का, इसमें कहीं भी ज़कात नहीं है लिखी हुई, लिहाजा 3 साल के ज़कात के पैसे मैंने अलग कर दिए और अब ये बिल्कुल पाक माल आपका है, तो इसमें से मुझे लेने का ख्याल है कि इसी में से मैं ले जाऊंगा। तो मालिक मकान ने कहा कि अब कैसे ले जाओगे? अब तो मैं जाग गया हूँ भाई, अगर हम जागे हुए ना होते तो फिर तो आप ले जाते, और अब हमारे सामने तुम कैसे ले जाओगे? कहा कि साहब देखो, मैंने तो बहुत मेहनत की है, सारी रात लगाई है इसमें, और मैंने आपका हिसाब भी छाटा है, और हिसाब छाट कर जो है आपकी ज़कात भी अलग कर दी, अब तो मुझे कुछ तो मिलना ही चाहिए। बहरहाल मालिक मकान सोचने लगा कि ये आदमी कुछ ज्यादा ही शरीफ है। उन्होंने कहा कि तुम सच बताओ, इससे पहले क्या करते? चोर ने कहा कि मैं तो पढ़ता था मदरसे में, और वहाँ हमारे उस्ताद साहब ने, हजरत ने ये बात बताई कि अपने वालिद का जो काम है वही करना, और जिंदगी में कभी झूठ मत बोलना, सच ही बोलना। लिहाजा मेरे घर वालों ने सबने मना किया, भाई ये काम अच्छा नहीं है, उनका तो इंतकाल हो चुका है बहुत पहले, और मेरी वालिदा भी मना कर रही थी, लेकिन मैं इस ख्याल से कि काम तो जिंदगी में कुछ करना ही है, तो इस लिहाजा मैं इस काम को करने के लिए आज पहली बार निकला हूँ। तो मालिक मकान को बड़ा ताज्जुब हुआ और कहा कि नहीं, असल में ये आदमी सीधा है और इसको चोरी करना नहीं आता, हिसाब किताब में बड़ा माहिर है, बगैर पूछे इसने 3 साल का हमारा हिसाब निकाल दिया कि वह ज़कात नहीं दी। तो अंदर गए और बीवी से कहा कि अजीबोगरीब चोर आया है, ऐसा चोर हमने जिंदगी में नहीं देखा कि जो इतने बेखतर होकर, निडर होकर चोरी कर रहा है, और हिसाब किताब में इतना पक्का है कि बड़े बड़े मुनीम और बड़े मुंशी जी मैनेजर लोग जो है उतने भी पक्के नहीं होते जितना ये आदमी पक्का है। तो बीवी से कहने लगे कि आदमी शरीफ लगता है और मौलवी भी है, और चोरी जो कर रहा है ये अपने मजबूरी में कर रहा है, लाओ इसको हम अपनी बेटी ही दे दें, ये बेटा तो हमारे घर में कोई है नहीं। बीवी ने कहा जी चोर के हाथ में बेटी दोगे तो क्या होगा? उन्होंने कहा कि नहीं, उस आदमी के चेहरे से लगता है कि ये जो है चोर नहीं है, ये आलिम है, मगर ये बहुत सीधा भी है और सच्चा भी है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये सच्चा है, अगर चोर होता तो वो कभी ना कहता कि मैं चोरी करने आया हूँ। लिहाजा बीवी तैयार हो गई, उन्होंने कहा जी ठीक है, अब क्या कर सकते हैं, जब आप इरादा कर ही लिया आपने बेटी देने का, तो चलो इनसे निकाह पढ़ा दो। अब उनको अपने साथ मस्जिद में लाए, इमाम साहब से कहा कि जी हमारी बेटी का निकाह पढ़ा दो। निकाह पढ़ा दिया, घर लेकर आ गए, कहा कि भाई आपके घर में कौन है, आप कौन? कि जी बस मेरी बूढ़ी माँ है। कहा कि उनको भी यही ले आओ, वो भी यही रह जाएंगी हमारे साथ ही, और भाई आज से आप हमारे दामाद और बेटे सब कुछ आपकी है। तो कुरान करीम की मैंने आयत आपके सामने पढ़ी, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वकूनू मास सादिकीन, ए ईमान वालो अल्लाह से डरो और सच्चे लोगों के साथ रहो। जब आदमी सच्चे लोगों के साथ रहता है तो वो कितना ही खराब हो वो भी अच्छा होता है। आपने देखा होगा कि कुलमी वाले जब लोहे को भट्टी में डालते हैं और तपाते हैं तो वो लोहा जो है इतना गर्म और इतना लाल हो जाता है कि वो जो अंगारों की तरह वो भी नजर आने लगता है, हालांकि वो अंगारा नहीं होता है, लेकिन लोहा क्योंकि अंगारों की सोबत में रह रहा है तो वो भी अंगारे की तरह हो जाता है, हालांकि वो लोहा है लेकिन देखने में बिल्कुल लाल हो जाता है। तो इसी तरह जब इंसान किसी झूठे आदमी के साथ रहता है तो झूठा हो जाता है, शराबी के साथ रहता है शराबी हो जाता है, और सच्चों के साथ रहता है तो सच्चा हो जाता है। मेरे और आपके आका ने कितनी प्यारी मिसाल दी है और समझाया है कि देखो एक आदमी जो है इत्र बेचने वाले के पास बैठा है, हालांकि उसने इत्र नहीं लगाया उसको, लेकिन जब वो वहां से उठकर जाएगा तो दूसरा आदमी कहेगा कि भाई बड़ी अच्छी खुशबू लगा रखी है। कहा कि नहीं मैं खुशबू नहीं लगाया, वो इत्र बेचने वाले जो है मैं उनके पास बैठ कर आया हूँ, तो वो खुशबू उड़कर मेरे कपड़ों में आ गई। तो मालूम हुआ कि हर अच्छी चीज का असर भी इंसान पर पड़ता है। और कुलमी वाले के पास अगर आप बैठ गए, मेरे और आपके आका ने फरमाया भाई लोहे के औजार बना रहा है
भट्टी तप रही है, धुआं आ रहा है, जा रहा है जी, आग सुलग रही है, तो आपने कुछ नहीं किया, आपने कोई काम नहीं किया वहाँ, लेकिन उसके पास चूंकि बैठे आप घंटा दो घंटा, तो वो धुआं उड़कर, वो गर्द गुबार उड़कर आपके कपड़ों पर आ गया और आपके कपड़े मैले हो। तो उन्होंने फरमाया कि जैसे इंसान की सोबत में रहोगे वैसे ही आप बनेंगे। मौलाना रशीद अहमद गंगोई नवरल्लाहु बरकतहू ने एक अजीब गरीब वाक्या लिखा है। कहा एक साहब थे, चोर चोरी करते थे, लेकिन चोरी करते करते बूढ़े हो गए। अब उनसे चोरी करने का काम नहीं होता था, भाग नहीं सकते थे, दौड़ नहीं सकते थे, दीवारों पर चढ़ नहीं सकते थे, कूद नहीं सकते थे। अब बूढ़ा आदमी क्या कर सकता है? तो दिमाग में एक बात ये आई कि सबसे अच्छा काम जो है वो पीर बन जाना है। पीर बन जाओ, अल्लाह वाले बन जाओ देखने में। बस इन्होंने एक अपना बहुत बड़ा सा जुब्बा पहना और अपना दाढ़ी रखी और कुछ जो है गले में पहना कुछ, और बाहर जंगल से बाहर था, जंगल में झोपड़ी बना ली जाकर। अब आते जाते रास्ते में लोग देखते हैं, सलाम करते हैं। कुछ दिनों के बाद चर्चा होने लगा कि साहब एक बड़े अल्लाह वाले आए हुए हैं और वो झोपड़ी में रह रहे हैं। आज का दौर नहीं था, आज का दौर तो जो है हर आदमी, छोटा सा बच्चा भी अगर है तो वो भी सोचता है कि कैसा है। वो सीधे लोगों का जमाना था। अब एक एक आदमी उनके पास आने लगा, हजरत मेरे लिए दुआ कर दो। हाँ भाई दुआ कर दी तो कबूल भी हो जाती है अल्लाह ताला की जमा। कुछ लोग आकर मुरीद भी हो गए हजरत से, हजरत हमें बैत कर ले लो। जहाँ भाई चलो ठीक है बैत कर लो, बैत भी हो गए। अब हजरत की खानका जो है चमक गई खूब। रोजाना जो है लंगर जारी है और लोग आ रहे हैं, खा रहे हैं और अल्लाह अल्लाह हो रहा है, जिक्र अस्कार हो रहा है, नमाज पढ़ी जा रही है। अब उनमें से कुछ लोग ऐसे भी बैत हो गए थे जो पढ़े लिखे भी थे और हकीकत में वो कुछ करने वाले थे। अब उन्होंने अपने जिक्र अस्कार से रूहानी मकाम हासिल कर लिया। एक दिन आपस में बैठकर कहने लगे कि पीर साहब का मकाम कितना ऊंचा है बातिन में, रूहानियत में जरा देखो तो सही। अब उन्होंने मुकाशफे से कश के जरिए अपने गर्दन झुकाई और देखा तो हजरत का मकाम कहीं नजर नहीं आया। कहने लगे भाई हजरत का मकाम तो बहुत ऊंचा है, कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा है, बहुत ऊंचा मकाम है हजरत। चंद दिनों के बाद डरते डरते कहा कि हजरत हम आपसे एक दरख्वास्त करते हैं कि हमने तो आपके जरिए से हमें बड़ी हिदायत मिली और अल्लाह का जिक्र करने का मौका मिला और हमारे दिल भी जारी हो गया और अब जो है अल्हम्दुलिल्लाह कश भी हो रहा है, ये भी हो रहा है, वो भी हो रहा है। आप बराए करम आप हमें ये बताए कि आपका मकाम कितना ऊंचा है, क्योंकि हमने तो रूहानियत में देखा आपका कहीं कोई मकाम ही नहीं है, बहुत ऊंचा मकाम है, कहीं भी नहीं मिला है। कि आप अब्दाल हैं, कुतुब हैं, कुतुबे आलम हैं, आप क्या हैं कुछ समझ में नहीं आ रहा। अब चूंकि सच्चे लोगों के साथ रहने लगे थे, ये नमाज भी पढ़ने लगे थे, भले ही ये चोर थे पहले तो सच बोलने की आदत हो गई। इन्होंने कहा देखो भाई मैं ना पीर हूँ ना फकीर हूँ, मैं तो एक चोर हूँ। मैंने चोरी करते करते जब बूढ़ा हो गया और कुछ नहीं आया तो मैंने ये पीर साहब का रूप धार लिया। भाई मुझे कुछ नहीं आता, मुझे तो नमाज भी नहीं आती सही तौर से, और आप मेरे लिए दुआ करो अल्लाह ताला मुझे हिदायत दे दे और मैं कुछ बन जाऊं। यानी मुरीदीन इतने काबिल हो गए कि उन्होंने अल्लाह से दुआ की, अल्लाह हमारे इस पीर को, अगर तो ये चोर ही है लेकिन इसने आपके सालिहीन का लिबास पहन लिया, आपके नेक बंदों का लिबास पहन लिया, अल्लाह इसकी इज्जत रख ले और इसको कुछ मकाम अता फरमा। तो मुरीदों की दुआ से अल्लाह ने उनको भी जो है रूहानी मकाम अता फरमा दिया और वो भी जो है बड़े अल्लाह वाले हो गए। तो मालूम हुआ कि इंसान जिस चीज में मेहनत करता है उस चीज को वो पा लेता है। लैसा लिल इंसानी इल्ला मा सा, इंसान किसी भी चीज में मेहनत करता है तो उसको पा लेता। अगर वो चोरी के लिए मेहनत करता है तो चोरी पा लेता है, सच्चाई के लिए मेहनत करता है सच्चाई पा लेता है, और कुरान करीम के लिए जब मेहनत करता है तो कुरान हाफिज भी हो जाता है। मेरे ससुर मोहतरम खुसर साहब जो थे की उम्र भी तकरीबन 95-97 साल थी, बहुत ज़ईफ़ुल उम्र थे, 50 साल उन्होंने 60 साल पढ़ाया बच्चों को, तो एक बड़े मियाँ उनके पास 70 साल के आए। उन्होंने कहा कि हजरत मुझे भी पढ़ाओ। अब हजरत ने कहा भाई आपको क्या पढ़ाए, आपकी उम्र तो 70 साल है। तो वो रोने लगे। उन्होंने कहा कि हजरत मैं इस ख्याल से पढ़ने आया हूँ कि अगर कल मेरे आका ने पूछ लिया कयामत के दिन कि तुमने मुझ पर नाजिल होने वाला कुरान क्यों नहीं पढ़ा तो मैं क्या जवाब दूंगा मेरे आका। लिहाजा इस नीयत से पढ़ रहा हूँ कि कल को कयामत के दिन आका को ये कह सकूं कि मैंने कुरान पढ़ा है, लिहाजा मुझे पढ़ा दी। तो हजरत ने उनको कुरान पढ़ाया, पहले नूरानी कायदा पढ़ाया, उसके बाद फिर पाराम, पूरा कुरान पढ़ाया। 2 साल लगे। 2 साल के बाद जब उनका आज समझो कि आज कुरान खत्म हुआ तो उन्होंने सबको मिठाई तकसीम की कि कहा भाई मेरे लिए बहुत बड़ी बात है कि मैंने कुरान पढ़ लिया। और दूसरे दिन उनका इंतकाल हुआ। मालूम हुआ कि इंसान किसी भी उम्र में और उम्र के किसी भी हिस्से में जब किसी नेकी को इख्तियार करता है, अच्छाई को इख्तियार करता है,
तो अल्लाह ताला उसको जरूर कबूल फरमा। ये जरूरी नहीं है कि आदमी बचपन ही में पढ़े। एक बुजुर्ग के बारे में लिखा है कि वो कुलमी का काम करते थे, 30 साल हो गए, तो एक ताला उन्होंने बनाया ऐसा कुफुल कि जिसमें अंदर जो थे 100 ताले थे। एक ताला ऐसा बनाया कि उसके अंदर 100 ताले थे। अब 100 मरतबा, एक मरतबा चाबी इधर से घुमाना, एक मरतबा इधर, 100 मरतबा इधर से घुमाना, तब जाकर वो ताला खुलता था। बादशाह को जो है ये अपनी कारीगरी दिखा रहे थे। इतने में एक बुजुर्ग आए, वो खड़े, बादशाह उनके लिए खड़े हो गए, सारा दरबार खड़ा हो गया, और बादशाह ने उनको अपनी जगह पर बिठाया, बड़ी इज्जत की। तो जब वो चले गए तो इसने पूछा ताला बनाने वाले ने कि ये साहब कौन थे, कि तुम नहीं जानते, ये बड़ा बुजुर्ग थे, बड़े आलिम है ये शहर के, बादशाह इनका इस्तकबाल करता है और अपनी जगह पर बिठाता है। उसने कहा कि दिल में अपने कि ताला बनाना कोई बड़ी बात नहीं है, ऐसा बनना चाहिए कि बादशाह भी खड़ा हो जाए। अब वो वहाँ ताला देकर बादशाह को, और जाकर बगदाद में दाखिल हो गए मदरसे में। 30 साल की उम्र थी, 30 साल और पढ़ा, 60 साल के हो। जब 60 साल के हो गए तो इतने बड़े आलिम हुए, क्योंकि बगदाद में उन जैसा कोई आलिम नहीं। तो मालूम हुआ कि इंसान किसी भी उम्र के हिस्से में अगर वो अल्लाह से मांगता है और अल्लाह ताला से जो है अच्छाई का रास्ता इख्तियार करता है, तो अल्लाह ताला उसको जरूर उसका बेहतर रास्ता दिखलाते हैं। इन सारी वाकयात से और इन सारी बातों से मालूम हुआ कि इंसान को किसी भी हालत में अच्छाई का और सच्चाई का रास्ता नहीं छोड़ना चाहिए, भले ही कितनी तकलीफ आ जाए, लेकिन अच्छाई को इख्तियार करे और बुराई से बचे। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।